रात के 2:30 बजे अंशुल की नींद टूटी। दरवाजा अपने आप खुला था। उसने लाइट जलाई। कमरे में कोई नहीं था, मगर फर्श पर गीले पैरों के निशान थे। वो बाथरूम की तरफ बढ़ा। दरवाजा बंद था। भीतर से किसी ने धीमे से कहा, मैं बाहर आ जाऊं? अंशुल कांप गया। बोला, कौन है? आवाज आई, तू ही तो मुझे 3 साल पहले यहीं मारकर गया था। दरवाजा खुद ब खुद खुल गया। अंदर कोई नहीं था, लेकिन उसके पीछे से किसी ने उसका हाथ पकड़ लिया।